अरे बाप रे, समुद्र किनारे इतने सारे रंग बिरंगे बॉल। पहले इसे पानी में धो देती हूँ। अरे इसमें तो चॉकलेट है, चलो चिंकी को दे देती हूँ। ये लो चिंकी। अरे वाह, ये कितना सुंदर है, खाने में तो और भी टेस्ट आएगा, लेकिन ये तो फटा हुआ है। रुको चिंकी, अभी मैं तुम्हारे लिए कुछ स्पेशल बनाती हूँ। फिर इन सारे स्प्रिंकल को चूर चूर करके चिंकी को दिया तो उसे अच्छा नहीं लगा। अब लास्ट में क्रीम वाली केक को स्प्रिंकल के साथ अच्छी तरह से मिलकर चॉकलेट बना लेती हूँ। अगर ये चॉकलेट चिंकी को पसंद आती है तो आप लोग लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। अब ये लो चिंकी, मजे से खाओ। अरे वाह, ये तो देखने में बड़ा मजेदार है और खाने में भी।